तो आज की इस न्यू वीडियो में मैं आपसे बात करने वाला हूं कि अगर आपके पास Redmi 14C स्मार्टफोन है और उसमें कॉल पर बात करते समय ना ही आवाज़ आ रही है और ना ही आवाज़ जा रही है, तो इस प्रॉब्लम को ठीक कैसे करें। तो सबसे पहले सेटिंग ऐप ओपन करिए, फिर ऊपर में ही आपको मोबाइल नेटवर्क का ऑप्शन मिलेगा, तो इस पर क्लिक करिए। कुछ इस तरह का इंटरफेस आएगा। सिम 1 और सिम 2 यहाँ पे शो करेगा। जिस भी सिम पे कॉल की प्रॉब्लम आ रही है तो उसे सेलेक्ट करिए। फिर सबसे नीचे में ऑपरेटर में भी आपके फ़ोन में मोबाइल नेटवर्क करके भी ये ऑप्शन आ सकता है, तो इस पर क्लिक करिए। फिर ऑटो सेलेक्ट कुछ इस तरीके से ऑन मिलेगा, तो इसे जो है वो ऑफ करिए। ऑफ करने के बाद थोड़े टाइम के लिए ये सर्चिंग लेगा, फिर ऑटोमेटिकली ये हायर नेटवर्क पे सेलेक्ट हो जाएगा और ऑटो सेलेक्ट को आपने जो ऑफ किया है तो इसे जो है वो ऑन कर दीजिए। उसके बाद फ़ोन के पावर बटन को टैप करके होल्ड करिए। रीस्टार्ट और पावर ऑफ का ऑप्शन आएगा, तो फ़ोन को स्विच ऑफ करके ऑन करिए। जब फ़ोन ऑन हो जाएगा उसके बाद दोस्तों कॉल पर बात करते समय आवाज़ आने भी लगेगी, साथ ही साथ आवाज़ जाने भी लगेगी।